रोजाना ताज़ा खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। मानसून का आ गया है टाइम टेबल, कहां कब होगी बारिश। मानसून ने दस्तक दे दी है। 1 जून से मानसून केरल के तट पर पहुंच चुका है। अब वहां से इसे पूरे देश में आने में कितना समय लगेगा, इसके बारे में आपको बताते हैं। किस शहर में कौन सी तारीख को बारिश आएगी। 1 जून को चेन्नई, तिरुवनंतपुरम, कोची, मदुरै में मानसून पहुंचा है। उसके बाद अगले कुछ घंटों में ही आंध्र प्रदेश के कुछ इलाकों से होते हुए पश्चिम बंगाल के पूर्वी इलाकों और मिजोरम व मणिपुर में भी मानसून ने दस्तक दे दी है। इसके बाद 5 जून को मानसून पूरे नॉर्थ ईस्ट तक पहुंचा। 5 जून के बाद दक्षिण भारत के सभी इलाकों में बारिश होने लगी। 10 जून से मानसून महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, झारखंड और बिहार के इलाकों में आ गया है। पर 15 जून तक मानसून गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के इलाकों में प्रवेश करेगा। इसके बाद 1 जुलाई तक राजस्थान के सारे क्षेत्र को कवर कर लेगा। राजस्थान को कवर करता हुआ मानसून दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के इलाकों में पहुंचने की उम्मीद है। अभी इन इलाकों में गर्मी से लोग परेशान हो रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार 15 जुलाई पूरे देश में मानसून आ जाएगा। वहीं इस साल 97% बारिश होने की उम्मीद की जा रही है।